दहशत गर्द पितनौल हिंदुस्तान मुल्बस है सानहे के बाद वजीर आजम और फील्ड मार्शल सैयद मुनीर का दौरा को बस हमले के मुतासरी और जख्मी बच्चों ऐसी मुलाकात अयादत की मसूम जानो के जिया पर इस हरे अफसोस वजी बलोचि और कोर कमांडर कोयटा की बहिमाना हमले ऐसी मुताल ब्रीफिंग शहबाज शरीफ ने कहा पाकिस्तान भारतीय मजमूहडो को आलमी बरादरी के सामने बेनकाब करेगा दहशत गर्दो और उनके सहूलत कारों को कटहरे में लाया जाएगा भारत के आलायकार बनकर दहशत गर्द ग लेते हैं दहशत गर्द बलोच और पख्तून आवाम की आला इकदार नाफिज करने वाले इतारों के साथ मुतहद है दहशत गर्दी के खात्मे मुल्क की खुद मुख्तारी और सलामती के तहफ का अजरी शिकस्त के बाद भारत ओछे हथखंडों आरोप उतर आया प्रस के जरिए बलोचिस्तान की आम आरोप भारतीय स्पॉन्सर दहशत गर्दों का फौजदार में स्कूल बस पर हमला तीन तालबात और दो जवान शहीद उनतालीस बच्चों से तिरपन अफराज जख्मी आठ की हालत तश्शनाक चौदह में छठी जमात की ईसानियामरू सातवी की हिफा कौसर और दसवीं की ईशा सलीम शामिल आई एस पी आर के मुताबिक भयानक हमले की मनसूबाबंदी भारत में की गयी हमले को बलोचिस्तान में मौजूद अलाकारों ने सर अंजाम दिया मासूम बच्चों और शहरी ऐसी जैसे आसान हताफ को निशाना बनाया गया भारत का मखरू चेहरा दुनिया के सामने बेनकाब किया जाएगा दहशत गर्दों मंसूबा साजों सहूलत कारों को अंजाम तक पहुँचाने का बच्चों पर हमले का बदला लेंगे दहशत गर्दो को चुन चुन कर मारेंगे। पाकिस्तान अब हार्ड स्टेट बंद कर रहेगा वजीर अला बलोचिस्तान का दो चोक ऐलान सरफराज मुफ्ती ने कहा बस पर हमले में भारत मुलबिस है अपने अलाकारों ऐसी सूबे में दहशत गर्दी करा रहा है मरियम नवाज का वजी आला बलोचिस्तान ऐसी राबता उस में स्कूल बस आरोप हमले आरोप अफसोस का इजहार बात के महत्ता दहशत गर्दों का मुकमल तौर पर कला खुबर खेलेंगे सदर मुमलिकत का आजम मासूम बच्चों बेगुनाहों की शहादत पर गम गुस्से का इजहार बिलावल भुट्टो यूसुफ रजा गिलानी मोहसिन नकवी और अब्दुल अलीम खान के बच्चों पर हमले की शदीद मजम्मत कहा ऐसी गिरोह हरकत सिर्फ भारत ही कर सकता है हर बच्चे के खून का हिसाब दिया जाएगा दुश्मन कान खोल कर सुन ले एक एक दहशत गर्द का खात्मा करेंगे चैन से नहीं बैठेंगे अदातारण की कौमी असम्बली में घन का राज अमरीकी मजम्मत, यूनिसेफ का भी मुतासरा खानदानों से इजहार पाकिस्तान और भारत का जमाना अम की पोजीशन पर आने आरोप इतफाक की सतह पर पेशरफ सिक्योरिटी एडवाइजर्स न्यूट्रल मकाम आरोप बातचीत करेंगे भारत से कश्मीर पानी तिजारत और दहशत गर्दी आरोप बात होगी अमरीका ने जनबंदी में अहम किरदार अदा किया सीज फायर की दरख्वास्त भारत की जानव ऐसी की गयी वजी आजम की सीनियर सहाफियों ऐसी गुफ्तु कहा इसराइल ने जंग के दौरान भारत की भरपूर मदद की ठोस शवाहद मौजूद है कलगम डी एन ए के पीछे भी भारतीय खुफिया एजेंसियाँ हैं मुनीर को फील्ड मार्शल बनाने का फैसला हुकूमत का है फौज का नहीं फैसले में नवाज शरीफ की मुशावरत शामिल है हम तरजीह लेकिन भारत जंग चाहता है तो फिर जंग ही सही हम तैयार हैं पाक फौज का दुश्मन को दो चौक पैगाम बीबीसी को इंटरव्यू देते हुए डी जी आई एस पी आर ने भारत आग ऐसी खेल रहा है पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान एटमी जंग बेवकूफी होगी ये रास्ता दोनों मामालिक के लिए तबाही का बायस बन सकता है असल तनाजा भी मौजूद चिंगारी किसी भी वक्त डाली जा सकती है दुनिया जान चुकी भारत का मौके भी बुनियाद पाकिस्तान ने जारहत का बालिग नजरी से रद्द अमल दिया और कशीदगी को बढ़ने से रोका भारत को नफा तुला और मजबूत और मुतनासिब जवाब दिया हमले की पेश की इतरा का बयान ऐसा कुछ नहीं हुआ से के एहसास में जी एच क्यू में बुरार तक पेश फील्ड मार्शल ने यादगार शोहदा आरोप फूल रखे फाते की फील्ड मार्शल ने अपना एहसास पूरी कौम मुसल्ह फाज बिलखसूस वतन के नाम कर दिया धमाके के बाद फील्ड मार्शल के एजाज में हमारे सदर में होने वाली तक मैदान जंग में हार के बाद मोदी सरकार बुखलाहट का शिकार और हथकंडों पर उतर आई पाकिस्तान के एक और सिफारती अहलकार को चौबीस घंटे में भारत छोड़ने का हुक्म पाकिस्तान का भी एक और इंडियन सिफारतकार को नापसंदीदा शख्सियत करार देने का फैसला भारतीय नाजुम के दफ्तर खारजा तलबी का इम्कार पाक चीन और अफगानिस्तान के वजरा खारिजा का सहफरी इजलास सी पैक को अफगानिस्तान तक तो देने और इलाकाई रबारी को मजबूत बनाने का फैसला बाहरी बढ़ाने और तल्ल को मजीद गुस्सा देने आरोप इतफाक पाकिस्तान और अफगानिस्तान का दहशत गर्द ध्रुपों के खिलाफ मुश्तर का कार्रवाई का भी फैसला इजलास में ग्वरपोर्ट अफगान ट्रांसिट्रेट और माइनिंग ऐसी मुतालि अहम फैसले भी किए गए चीनी वजारत खारिजा का ऐलान जारी नायब वजी कई मकान अफगान वजी अमीर ऐसी मुलाकात मफाद को आगे बढ़ाने के लिए मिलकर काम करने का अमेरिका ने पाकिस्तान और भारत के दरमियान तनाजा हल किया सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एक बार फिर सारसी के किरदार से आगाह कर दिया व्हाइट हाउस में मीडिया से गुफ्तु करते हुए बोले दोनों मुल्कों से कहा कशीदगी खत्म न की तो तजारत नहीं करेंगे रे वाले मनासर तीन दिन हो गए खाना नहीं मिला गजा में बुजुर्ग मज़ूर शहरी सहाफ़ी के सवाल पर रो पड़ा ए अल्लाह हम कहाँ जाए हमारा तेरे सिवा कोई नहीं खुदा के लिए जंग बंद कर दो जहाँ जाते हैं इन ख़िलाफ़ का आ जाता है वालिद को कहाँ तलाश करूँ फलस्तीनी बच्ची आ हो बुका गजा में इसराइली दहशत जारी बमबारी मजिद नब्बे फलस्ती शहीद और रोज में एक सौ साठ शहादतें गजा में खुराक की किल्लत कहत का रूप धारने लगी भूख के मारे फलस्ती रोटी की तलाश में दरबदर मगरबी किनारे में यूरोपीय सिफारतकारों पर फायरिंग फ्रांस और स्पेन का इसराइली सफीर को तलब करके एहतजा चीनी बाजार खारजा का गजा की सूरतहाल आरोप इजहार तशवीश सदर महमूद अब्बास का आर्मी बरदरी ऐसी गजा की नाकाबंदी खत्म करवाने का मुतालबा चोर होशियार खबरदार शिकंजा मजीद सख्त जुर्माना पाँच लाख से बढ़ाकर पचास लाख करने का फैसला मॉनिटरिंग के लिए कैमरे लगाए जाएंगे एफ बी आर रुकाम की के कमेटी खजाना को ब्रीफिंग टैक्स चोरों की निशानदेही पर पाँच से दस हजार रूपए इनाम का ऐलान कमेटी अरकन की ब्लैक मनी को वाइट करने के लिए एम एस टी स्कीम की तजवीज एफ बी आर का साफ इनकार आई एम एफ प्रोग्राम के बायस ये मुमकिन नहीं वजी अला पंजाब के जी सदारत लिखी पार्लिमानी पार्टी का इजलास भारत के खिलाफ मजम्मती करारदादा मंजूर ऑपरेशन महसूस की कामयाबी आरोप मुबारकबाद नवाज शरीफ शरीफ मार्शल आसिफ मुनीर को खराज तहसील मरियम नवाज के अरगान असम्बली को तरक्याती मनसूबा आरोप तीन घंटे तवील ब्रीफिंग कहा हर वादा पूरा होगा कोई जिला या तहसील ब्यूटिफिकेशन प्लान ऐसी महरूम नहीं रहेगा कमेटी में चेयरमैन पी टी रहमान का अहमद बली पर नशा करने का इल्जाम आपको तकलीफ क्या है सरबरा ए एम पी फड़ा कुछ कमेटी चेयरमैन आखर शाह का भी रिमार्क आरोप इधारे आरोपी चेयरमैन पी टी ए ने माफी मांग ली सैनटर अहमद बली का मुआवजा कबूल करने ऐसी इनकार तहरीके इस पेश करने का एलान इस्तीफे का मुतालबा गर्मी की लहर आज भी बरकरार रहेगी सिब्बी में दर्जा हरारत की फिफ्टी पचास डिग्री तक पहुंच गया दादू डीजी खान उनचास नवाबशाह सखर में चालीस डिग्री रिकॉर्ड बनू पैंतालीस लाहौर फैसलाबाद तुरबा चवालीस और इस्लामाबाद में पारा बयालीस डिग्री को छू गया बांग्लादेश के खिलाफ टी ट्वेंटी सीरीज के लिए दस्ता तैयार साई भय की वापसी हसन अली ज्यादा फरहान हुसैन तलत को भी एंट्री मिल गए शाहिना अफरीदी मोहम्मद अली सुफियान उस्मान खान ड्रॉप रिजवान और पापर भी टीम का हिस्सा नहीं सीरीज का शेड्यूल जारी मैचेज अट्ठाईस तीस मई और यकम जून को लाहौर में खेले जाएंगे छह साल बाद पी के फाइनल में पहुंच गया क्वालीफाइल मैच में इस्लाम यूनाइटेड को तीस रन से शिकस्त दो सौ दस रन के ताकुब में यूनाइटेड की टीम एक सौ उन्नासी रन पर आउट उस्मान तारिक नतीन मोहम्मद आमिर वही अशरफ वसीम जूनियर के दो दो शिकार इस्लाबाद यूनाइटेड के पास फाइनल तक रसाई का एक और मौका एलिमिनेटर वन की बातें टीम ऐसी जुमे को मैच खेलेगी उम्मीद करता हूँ की आपको तो आज की वीडियो अच्छी लगी होगी अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें और मज़ीद इस तरह की वीडियो देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इजाज़त दीजिए अल्लाह हाफि